दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है, हाउ मनी स्क्वायर केबल टू द फैन। दोस्तों एक व्यूअर का कमेंट आया था कि हमारे पास एक पंखा है, उसका वायर जल गया है, तो हम अब उसमें कितने स्क्वायर का पंखा केबल लगाएं ताकि हमारे पंखे का केबल न जले। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में पूरा एक्यूरेट बता दूंगा कि पंखे में कितने स्क्वायर का केबल लगाना चाहिए, जो चीज़ आपके लिए सही है और वो कभी ख़राब नहीं होगा, जलेगा नहीं। ठीक है, तो दोस्तों जैसा मैं आपको बता रहा हूँ, अगर उतने का स्क्वायर का अगर आप केबल यूज़ करते हैं पंखे में या फिर लाइट में, तो आपका वायर कभी ख़राब नहीं होगा और वो उसकी लाइफ टाइम गारंटी रहेगी। तो दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि पंखा का वाटेज कितना होता है। ठीक है, वो आप अपने पंखे के नेम प्लेट पे देख सकते हैं कि पंखा कितने वाट का है। नॉर्मली जो पंखा होता है घरों में वो 70 वाट का होता है, किसी के यहाँ 60 वाट का भी होता है। लेकिन दोस्तों जो अब BLDC फैन आ रहे हैं वो नॉर्मली 30 वाट के होते हैं। ठीक है, 30 वाट की उनकी वाटेज बहुत कम होती है, इसमें पावर कंजप्शन भी बहुत कम होता है। ठीक है, लेकिन अभी भी बहुत से घरों में 70 वाट या 60 वाट के पंखे लगे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको 70 वाट का पंखा लेके चलूँगा, मैं आपको उसके हिसाब से बताऊँगा। ठीक है, अब दोस्तों हमको इसमें पंखे का पहले करंट पता करना है। करंट पता कर हो जाएगा, फिर हम उसका केबल का साइज पता कर लेंगे। तो करंट पता करने के लिए आई बराबर पावर हमको पता है। ठीक है दोस्तों, आपको करंट निकालने के लिए बहुत सिंपल होता है, आपको सबसे ऊपर वाट रखना है। ठीक है, इसके बाद जो फार्मूला दोस्तों होता है P बराबर V इंटू वाई इंटू कॉस फाइव। अब हमको आई निकालना है तो आई इधर आ जाएगा, P बटे में आ जाएगा। तो P हमारा कितना है 70 वाट। 70 वाट वोल्टेज कितना आता है घरों में 230 वोल्ट, गुणे कॉस फाइव ले लेते हैं। वैसे कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट 230 का भाग दे सकते हैं 70 में, लेकिन मैं यहाँ पर पावर फैक्टर ले लेता हूँ क्योंकि बिजली के बिल में पावर फैक्टर होता है उसमें। ठीक है दोस्तों, मैं पावर फैक्टर ले लूँगा यहाँ पर 0.8, जो नॉर्मली घरों में पावर फैक्टर रहता है 0.8, इसको मैंने ले लिया। अब दोस्तों इसको सॉल्व करने के बाद जो हमारा ये 230 गुणा 0.1 0.8 में भाग करेंगे, गुणा करेंगे दोस्तों, ये बनेगा 184। ठीक है, 84 आ गया। अब जो आएगा 70 में भाग दे देंगे, तो दोस्तों इसको काटने पर हमारा जो करंट निकल के आएगा वो 0.39 आएगा, लेकिन हम इसको 0.40 लेकर चल रहे हैं, जो हमारा एम्पियर निकल के आया। अब दोस्तों मैं कॉपर में भी बता रहा हूँ आपको और एल्युमिनियम में बता रहा हूँ। नॉर्मली जो कॉपर का एक स्क्वायर का होता है, अगर वो स्टैंडर्ड केबल है यानी कि KEI का हो गया या फिर सिस्का का हो गया या फिर हैवल्स का हो गया, एंकर का हो गया, जो वायर आते हैं उनकी थोड़ा क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और वो जल्दी फल्दी ख़राब नहीं होते हैं और वो फ्लेम प्रूफ होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर 0.40 एम्पियर हो गया। अब जो कॉपर का 1 स्क्वायर का केबल होता है वो नॉर्मली 6 एम्पियर करंट कैपेसिटी होती है। ठीक है, करंट कैपेसिटी 6 एम्पियर होती है, लेकिन यहाँ पर आपको 2% का वोल्टेज ड्रॉप भी लेना पड़ेगा, क्योंकि गर्मियों के दिनों में क्या होता है, जैसे केबल का जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो केबल की लेंथ और केबल का टेम्परेचर दोनों पर डिपेंड करता है। अगर ये लेंथ ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो उसमें वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा हो जाएगा। तो मैं दोस्तों इन सबको लेकर के मैं 2% का इसमें वोल्टेज ड्रॉप ले लेता हूँ। 2% का वोल्टेज ड्रॉप कितना हुआ, 5 एम्पियर। ठीक है, 5 एम्पियर। अब दोस्तों हमारा करंट कितना आया, 0.40 एम्पियर। तो इसमें वो 2% का वोल्टेज ड्रॉप लेने के बाद 5 एम्पियर का इसमें हो गया। 1 स्क्वायर का अगर आप केबल यूज़ कर रहे हैं अपने उस पंखे में, तो आप यहाँ पर 5 एम्पियर करंट फ्लो करा सकते हैं, जो कि इसके हिसाब से बहुत ज़्यादा है। दोस्तों अगर आप 1 स्क्वायर अगर आप केबल यूज़ कर रहे हैं अपने पंखे में, तो आपका कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, केबल आपका हीट नहीं होगा और लाइफ टाइम की गारंटी हो जाएगी दोस्तों। तो इस भी चीज़ का भी विशेष ध्यान रखिएगा। अगर मैं एल्युमिनियम की बात करूँ, ठीक है दोस्तों, एल्युमिनियम का अगर 1 स्क्वायर का केबल है तो वो 4 एम्पियर करंट कैपेसिटी होती है उसकी। ठीक है, 4 एम्पियर। इसमें भी मैं 2% का वोल्टेज ड्रॉप ले लेता हूँ, तो इसमें 3 एम्पियर हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप कॉपर का लगा रहे हैं या फिर एल्युमिनियम का लगा रहे हैं, दोनों ही 1 स्क्वायर का सफिशियंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों आप इस हिसाब से पंखे का निकाल सकते हैं, या फिर पंखा ही नहीं किसी भी उपकरण का आप निकाल सकते हैं। आपके पास हीटर हो, कूलर हो, किसी भी प्रकार का उपकरण आपके घर में है तो आप इसको निकाल सकते हैं। दोस्तों बहुत ही ईजी है। अगर अब भी आपको कोई डाउट हो रहा है, तो अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको कमेंट में उसका जवाब दे दूंगा। और अगर तब भी कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे आप कमेंट करिए, मैं उस पर आपको एक सेपरेट वीडियो बना के दे दूंगा, तो जिससे आपका सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको जानकारी कैसे लगी, अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन जो दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर
ज़रूर करिएगा। नमस्कार दोस्तों।